यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आज जो है काफ़ी एक्साइटिंग दिन है मेरे लिए, क्योंकि आज मेरे पास मिडी कीबोर्ड आ गया है। चलो आपको दिखाता हूँ। ये है अपना मिडी और ये मैंने 14 की मंगाया है। चलो अनबॉक्सिंग करते हैं। खुशी हो रही है भाई, बहुत टाइम से इसका वेट था। आप जानते हो, देख सकते हैं ये ऐसा कुछ इसका बॉक्स है। तो इसको अनबॉक्स करते हैं जल्दी जल्दी। काफी सुंदर है। तो ये अपना मिडी कंट्रोलर 49 की इसका है। बोर्ड है, काफ़ी सॉफ्ट की है इसकी। और ये पिच बटन, मॉड्यूलेशन, वॉल्यूम, पावर बटन। तो सबसे पहले इसको कनेक्ट करते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं। सो अभी हम लोगों ने इसको डॉ में कनेक्ट कर लिया है। USB प्लग इन है, ये मैंने कनेक्ट किया है अपने कंप्यूटर से। बाकी एक बार इसकी साउंड सुना देता हूँ आपको। ये कुछ ऐसी आवाज़ है। ये था।